गाल समरती चुन्नी न ठाले ने। चुन्नी लंबी है। चुन्नी लंबी कौन है? तू 5 फुटिया है। फालतू बकवास करने की जरूरत नहीं है बुढ़िया। मेरे छोरे ने लव मैरिज ना करी होती ना, इसी लंबी ठाडी 6 फुट की बहू लाऊं, पूरे गांव में रुका पड़ता। आगे 5 फुट की। अरे रहने दो, काली कुतिया नहीं पूछने वाली थी आपके लड़के को, वो तो मैंने उससे शादी करके उसके भाग चमका दिए। मतलब तू मानना है ना, तू काली कुतिया तभी गरी गुजरी है।